हेलो दोस्तों, मैं हूं यूनुस और आप देख रहे हैं यूनुस टेक्निकल प्रो यूट्यूब चैनल। तो आज हम कीबोर्ड अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग करेंगे। चलिए पहले इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग हो चुका है। आप इसे कंप्यूटर पर लगा के देखते हैं। तो दोस्तों, वीडियो जितना ही वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताना। और हमारा चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को और ऑन कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।